So hello there folks, welcome to Shifting Gears, and with me I have today the TVS Apache RTR 204V, and this is the race edition. If I have to just show you how you can notice it is a race edition, just check this out. Tank pe likha gaya hai that this is the race edition 2.0. Ab is bike ki speciality ye hai ki is bike mein aapko slipper clutch milta hai. You have a slipper assist clutch. Obviously the TVS Apache RTR 204V also comes with a dual channel ABS system, and this ABS system also has RLP. RLP ka matlab hai rear lift protection. So jab aap front brake jo hai wo hard grab karte ho, your rear wheel is not going to be lifted off in the air. So you are going to come to a very safe halt. Ab quickly iske details ki agar baat karenge to check this out. The race edition 2.0 comes with these very bright and contrasting decals. Tank pe aap dekh sakte ho, underbelly cowl pe dekh sakte ho, rear panel pe dekh sakte ho, and then you have your standard badging, the Apache badging over here on the side panel. On the rear panel you have the RTR 204V badging, and of course you have this new style of TVS logos. Kafi acha dikhta hai ye. A lot of people have actually come up close to me and asked me which bike is this, because this logo is something that they are still not recognizing, and it looks much more premium to all of them. तो लोगों को लग रहा है कि ये एक प्रीमियम मोटरसाइकिल है, एंड दे आर वॉकिंग अप टू मी एंड आस्किंग अबाउट द बाइक. आफ्टर दिस आरटीआर 200, ये देखिए यहाँ पे लिखा गया है टैंक पे, देयर इज अ स्टिकर, लेकिन ये थोड़ा ऑफसेट चिपकाया गया है. आई डोंट नो इफ दिस इज डन मैन्युअली. एंड फॉर एडिशनल स्टाइलिंग डिटेल्स, ये सेंटर पैनल जो है टैंक का, ये एक कॉन्ट्रास्ट पेंट में बनाया गया है, एंड ऑल ऑफ दिस इज जस्ट फाइबर. तो ये पूरी तरीके से अलग तीन पीस में यूनिट है, सो यू कैन रिप्लेस one part in case you drop the motorcycle. Headlamp आप देख सकते हो, आपको एक standard halogen headlamp मिलती है, but you also have two LED DRLs, your pilot lamps over there, and on the race edition 2.0 you also have this small fly screen. काफ़ी useful है in terms of a little wind deflection, but high speed पे of course this is a naked bike, तो wind blast आपको feel ज़रूर होगा. The front forks are finished in golden. Alloy wheels are in black, multi-spoke alloy wheels है, और दोनों ही wheels पे आपको red colored rim stripe दिखाई देगी. After that you can notice you have a tire hugger, the very sweet sounding exhaust which is the best in this 200cc class, and then wrapping things up in the design department you also have this LED tail lamp. LED tail lamp is nice to look at and it is bright. ये देखिए rearward profile ऐसी दिखती है इस bike की, and it is pretty much it. और कोई ज़्यादा डिटेल्स नहीं है इन द स्टाइलिंग डिपार्टमेंट. ऑफ कोर्स वन मोर गुड थिंग इज दैट द सीट्स आर परफोरेटेड एंड द सीट्स आर एक्चुअली नाइस. सीट कंपाउंड काफ़ी अच्छा है. एक डिजिटल स्पीडोमीटर मिलता है आपको टीवीएस अपाचे आरटीआर 204वी में, वाइट बैकलिट के साथ है. ये देखिए इस तरीके से दिखता है जब आप इसको स्टार्ट करते हो, एंड इट टेल्स यू टू वेयर योर राइडिंग गियर, एंड देन इट सेज रेस ऑन, बिकॉज दिस बाइक they are claiming is the race edition. Now I hope you are getting a good view of the motorcycle, and let's start riding. Now let's talk about the specifications of this motorcycle which I have today. ये जो TVS Apache RTR 204V race edition 2.0 जो मैं चला रहा हूँ, this come with a carb engine. मतलब इसमें fuel injection नहीं है. This motor is a SI 4-stroke oil cooled engine which is a 197.75cc block, single cylinder engine है ये, और ये produce करती है 20.5 PS की power at 8500 RPM and 18.1 Nm की torque, जो ऊपर या नीचे हो जाएगी by 0.5 Nm at 7000 RPM. इस वेरियंट की सबसे बड़ी चेंज मैकेनिकली यही है कि इसमें आपको एक ART स्लिपर क्लच मिलता है. ART का मतलब है एंटी रिवर्स टॉर्क स्लिपर क्लच. इसकी वजह से होगा ये स्लिपर क्लच आपको काफ़ी बेनिफिट दिलाता है जब आप गाड़ी फास्ट चला रहे हो विद इन द सिटी, या आप फास्ट हाईवे टूरिंग पे निकले हो, और अगर आप डाउनशिफ्ट करते हो, अगर आप गियर्स एक या दो गियर्स कम कर देते हो व्हेन यू आर एनकाउंटरिंग सम इमरजेंसी सिचुएशंस, या जब आप कॉर्नर्स एनकाउंटर कर रहे हो, कॉर्नर्स अटैक कर रहे हो, तो तभी आपका रेयर व्हील जो है वो लॉक और हॉप नहीं होगा, एंड द क्लच विल स्लिप अ लिटिल टू मेंटेन द ऑप्टिमम रेव्स एंड ऑल्सो द रेयर व्हील स्पीड. तो जब तक आपका रेयर व्हील स्पीड और इंजन रेव्स जो है वो मैच नहीं होंगे, आपका व्हील लॉक नहीं होगा, एंड देन यू कैन कंटिन्यू इन अ वेरी गुड फैशन, और आपको नर्वसनेस बिल्कुल भी फील नहीं होने वाला है जब आप ये बाइक चलाओगे. एंड दिस इज द प्राइमरी चेंज इन द TVS Apache RTR 204V रेस एडिशन 2.0.
अब इस मोटरसाइकिल के राइवल्स की अगर बात करेंगे तो आप पल्सर NS200 भी खरीद सकते हो एंड हीरो मोटोकॉप ऑल्सो हैज द एक्सट्रीम 200R। दिस इज नॉट रियली द फास्टेस्ट मोटरसाइकिल बट ये देखिए इट इज़ वेरी क्विक ऑफ द लाइन और ट्रैफिक में आप ये बाइक की जो निम्बल और एजाइल हैंडलिंग है यू कैन एक्सप्लॉइट इट टू द मैक्सिमम। ये बाइक भले ही पावरफुल नहीं है सबसे ज़्यादा बट इट हैज़ एम्पल मिड रेंज ग्रंट और परफॉर्मेंस तो आप काफ़ी फास्ट इस बाइक को चला सकते हो विद इन द सिटी लिमिट्स। ऑफकोर्स टॉप एंड परफॉर्मेंस की अगर बात करेंगे तो टॉप स्पीड में ये बाइक थोड़ी कम पड़ जाती है। TVS क्लेम कर रहा है कि 128 किलोमीटर्स पर आवर की आप टॉप स्पीड अचीव कर सकते हो बट ये देखिए एट द मोमेंट आई मैनेज्ड ओनली क्लोज टू 124 किलोमीटर्स पर आवर विच इज़ नॉट रियली बैड फॉर अ मोटरसाइकिल विद अ 5 स्पीड गियरबॉक्स एंड विच प्रोड्यूसेस 20.5 PS ऑफ पावर एंड दैट आई एम वेरी हैप्पी विथ। मुझे इससे ज़्यादा एक्सपेक्टेशन वैसे भी नहीं थे बिकॉज दिस इज़ मोर देन इनफ मोर देन सफिशिएंट फॉर योर डेली कम्यूट। अगर आप इस बाइक पे रोज़ ऑफिस जाने वाले हो अगर आप इस बाइक पे रोज़ कॉलेज जाने वाले हो ये पावर इतनी जो पावर है इतनी जो टॉप स्पीड है इससे ज़्यादा आपको ज़रूरत नहीं होने वाली है। TVS जो है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग स्टैटिस्टिक्स शेयर कर रहा है अपनी स्पेसिफिकेशन शीट्स में। वो कहते हैं 2 सेकंड में ये बाइक 38 किलोमीटर्स पर आवर की स्पीड अचीव कर सकती है और अगर आपको 0 to 60 टाइमिंग चाहिए तो द TVS अपाचे RTR 200 4V रेस एडिशन 2.0 कैन रीच 0 to 60 इन 3.95 seconds एंड 100 किलोमीटर्स पर आवर यू कैन अचीव दैट इन 12.1 seconds। अब ये ऑब्वियसली डिफर करेगा डिपेंडिंग ऑन हाउ मच फ्यूल यू हैव इन द मोटरसाइकिल और आपका राइडर वेट कितना है। व्हाट आई रियली लव अबाउट दिस मोटरसाइकिल इज़ कि इसका जो हैंडलिंग है वो काफ़ी अच्छा है। ये TVS रिमोरा टायर्स पे चलती है ऑब्वियसली द टायर ग्रिप लेवल्स आर नॉट रियली दी बेस्ट इन द सेगमेंट बट दे आर मोर देन सफिशिएंट। जितनी पावर इस बाइक की है और जितनी इसकी हैंडलिंग कैरेक्टरिस्टिक है उसके लिए कोई भी कंप्लेंट्स मुझे नहीं है इन दिस डिपार्टमेंट। ये बाइक जो है सिटी में चलाने के लिए काफ़ी आसान है काफ़ी फास्ट इसका टर्निंग है तो अगर आप इस बाइक को सिटी ट्रैफिक में एनकाउंटर कर रहे हो जैसे कि अभी आप देख सकते हो इट इज़ वेरी इजी टू मूव तो बाइक को हैंडल करने में मूव करने में आपको बिल्कुल परेशानी नहीं होने वाली है और आप काफ़ी आसानी से इस बाइक को चला सकते हो। ये जो ART स्लीपर क्लच है इसकी सिर्फ यही खासियत नहीं है कि ये आपको हाई स्पीड्स पे या कॉर्नर एनकाउंटर करते वक्त आपका व्हील लॉक नहीं करेगा बट ये अदर स्पेशलिटी ऑफ दिस ART स्लीपर क्लच इसकी जो क्लच फील है वो काफ़ी लाइट है तो अगर आप ट्रैफिक में इस बाइक को चला रहे हो तो आपको क्लच पे बिल्कुल भी ज़्यादा एफर्ट नहीं लगने वाला है एंड यू कैन कम्यूट वेरी कम्फर्टेबली ऑन दिस मोटरसाइकिल। पुराने TVS बाइक्स पे लोगों की कंप्लेंट सबसे ज़्यादा यही थी कि बाइक यूज़ टू वाइब्रेट अलॉट बट ऑन द न्यू रेंज ऑफ TVS अपाचे मोटरसाइकिल्स वाइब्रेशंस काफ़ी वेल मेंटेन्ड है। ऑन दिस पर्टिकुलर वेरिएंट TVS अपाचे RTR 204V रेस एडिशन 2.0 मुझे वाइब्रेशंस की ज़्यादा दिक्कत नहीं हुई। ऑब्वियसली इफ़ यू रेव द इंजन मोर देन 7000 RPM थोड़ा बहुत बज आपको फील हो जाता है बट इफ़ यू राइडिंग इन अ वेरी नॉर्मल एंड सेडेट वे आपको वाइब्रेशंस की कंप्लेंट नहीं होने वाली है फ्रॉम दिस मोटरसाइकिल। इनफैक्ट यू विल बी प्लीज कि ये जो अपाचे है दिस अपाचे मॉडल इज एक्चुअली द लीस्ट वाइब्रेटिंग मॉडल यू कैन बाय। माइलेज की अगर बात करूँ तो इस बाइक में से आप अचीव कर सकते हो क्लोज टू 40 किलोमीटर पर लीटर ऑफ माइलेज विच इज़ नॉट रियली बैड फॉर अ 200cc क्लास मोटरसाइकिल। 40 किलोमीटर का माइलेज काफ़ी डिसेंट है काफ़ी एक्सेप्टेबल है और टैंक रेंज भी काफ़ी डिसेंट होगी आप। तो कमेंट्स में मुझे बताइए क्या लगता है आपको अबाउट द TVS अपाचे RTR 204V रेस एडिशन। मुझे ये बाइक सिटी के लिए काफ़ी परफेक्ट लगती है। दिस बाइक लुक्स गुड इट इज़ अ वेरी गुड लुकिंग मोटरसाइकिल काफ़ी प्रीमियम है ये दिखने में। इसकी बिल्ड क्वालिटी भी अगर मुझे आपको कंपेयर करना हो विद द पल्सर एंड विद द हीरो एक्सट्रीम 200R आई रियली लाइक द बिल्ड क्वालिटी ऑफ द TVS अपाचे। अपाचे बहुत अच्छे से बनाई गई है इट फील स्ट्रॉन्ग इट फील स्टडी और ज़्यादा कोई चीप पार्ट्स की इशू मुझे इस बाइक पे नहीं लगी। पेंट क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है द स्टिकर्स आर नाइस द डिकेल्स आर ऑल्सो वेरी बोल्ड तो आपको ये गाड़ी जो है दिखने में काफ़ी पसंद आएगी। लेट मी नो इन द कमेंट्स बिलो व्हाट यू थिंक अबाउट दिस मोटरसाइकिल। क्या ये बाइक आप खरीदोगे क्या इस बाइक के बारे में आप प्लान कर रहे थे। इफ़ यू लाइक दिस मोटरसाइकिल डू रिमेंबर टू गिव दिस वीडियो अ थम्स अप एंड ऑल्सो रिमेंबर टू सब्सक्राइब टू द शिफ्टिंग गियर्स चैनल। आई विल सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो एंड ऑलवेज वेयर फुल राइडिंग गियर। गुड बाय।